हेलीकॉप्टर हवा में कैसे उड़ता है, कैसे टर्न लेता है, चलिए आज 30 सेकंड में जानते हैं। हेलीकॉप्टर के ऊपर जो ब्लेड्स घूमते हैं ना, वही इसको ऊपर उठाते हैं। जब ब्लेड्स हवा को नीचे दबाते हैं, रिएक्शन में हेलीकॉप्टर ऊपर उड़ जाता है। पायलट सिर्फ एक लीवर से ब्लेड एंगल बढ़ाता है, ज्यादा एंगल ज्यादा लिफ्ट। और टर्न लेने का काम टायर या स्टीयरिंग का नहीं, टेल रोटर का होता है। पायलट फुट पेडल दबाते हैं, लेफ्ट पेडल हेलीकॉप्टर को लेफ्ट घुमाता है, राइट पेडल हेलीकॉप्टर को राइट घुमाता है। और पायलट एक स्टिक को आगे पुश करता है, रोटर डिस्क थोड़ा आगे टिल्ट हो जाती है, बस लिफ्ट थोड़ा आगे की तरफ लगता है और हेलीकॉप्टर सीधा उड़ता चला जाता है। ऐसे ही हवा में हेलीकॉप्टर डांस करता है। अगर ऐसे फैक्ट्स पसंद आए तो लाइक जरूर करना।